हे गाइस, मेरा भाई नवीन आप देख रहे हैं नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज से हम बात करेंगे Oppo A79 5G के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है हाउ टू ऑफ कीबोर्ड साउंड। तो गाइस अगर आप अपने फोन में कीबोर्ड के साउंड को ऑफ करना चाहते, बंद करना चाहते, तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप क्या करिएगा, डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स में जाइएगा एंड नीचे में आपको देखिए एडिशनल सेटिंग्स के ऑप्शन पे जाना है। एंड यहाँ पे आप कीबोर्ड एंड इनपुट मेथड के ऑप्शन पे जाना है। तो यहाँ पे आपको मैनेज कीबोर्ड के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। एंड यहाँ पे आप जीबोर्ड के ऑप्शन पे जाइएगा। तो यहाँ पे आपको सेकेंड वाला ऑप्शन दिया जाता है प्रेफरेंसेस का, तो आप क्लिक कर दीजिएगा। तो आपको नीचे में साउंड ऑन की प्रेस के ऑप्शन को यहाँ से आप ऑफ कर दीजिएगा। अगर आपके फ़ोन में साउंड ऑन की प्रेस का ऑप्शन इनेबल होगा तो स्टेप से आप इसे डिसेबल कर दीजिएगा। तो आपके फ़ोन में कीबोर्ड का साउंड बंद हो जाएगा, ऑफ हो जाएगा। तो स्टेप से आप कीबोर्ड के साउंड को बंद कर सकते। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।